हेलो गाइस, वेलकम टू आवर न्यू ब्लॉग। आज हमारे पास यहाँ पे ग्रैंड i10 आई हुई थी और इसके अंदर हम लोग लगाने वाले हैं JBL का सब वूफर और एक एम्प लगाएंगे हम पाइनियर का 2 चैनल, क्योंकि ये रखा हुआ है आपके सामने दिख रहा है। जो एम्प है वो 500 वाट का है और जो JBL का हमारा सब वूफर है 1400 वाट मैक्स आउटपुट निकालता है। तो ये जो है इस गाड़ी के अंदर हम लगाने वाले हैं। ग्रैंड i10 ये गाड़ी है और इसका साउंड आउटपुट हम आपको सुनाएंगे किस तरीके से आता है। तो प्लीज़ कंटिन्यू रखिएगा वीडियो को। इंस्टॉलेशन काफ़ी हद तक पूरा कंप्लीट होने ही वाला है। यहाँ पे हमने वायरिंग वगैरह जो है हैवी गेज की, ये आप देख सकते हैं 4 गेज की वायरिंग जो है। तो यहाँ पे इंस्टॉलेशन पूरा कंप्लीट हो चुका है। यहाँ पे आप देख सकते हैं पाइनियर का जो हमने एम्पलीफायर लगाया था बॉक्स के अंदर ही इसको प्लेस करके कस दिया है। पूरा एम्पलीफायर भी ऑन हो चुका है। यहाँ पे आपको दिखाएं हम 1400 वाट का JBL का वूफर है। इसके बाद हम आपको एक चीज़ और दिखाना चाहेंगे, अच्छी मोटी केबल्स हमने यूज़ करी हुई हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं 4 गेज की केबल्स हमने यूज़ की हुई हैं, जिसमें बिल्कुल टाइज वगैरह अच्छे से हमने जो है लगाई हुई है यहाँ पे, जिससे कि ये जो केबल्स हैं इधर उधर नहीं होती हैं और बहुत अच्छे से इसकी वायरिंग करके पूरी पीछे लेकर आए हैं। क्योंकि भैया को सीट के नीचे नहीं रखना था, उनको एक जगह ही पूरी चीज़ चाहिए थी, तो यहाँ पे हमने कर दिया। इसके बाद भी आप देख सकते हैं डिग्गी में इतना पोर्शन खाली है कि आप एक या बैग, छोटे 2 बैग आप रख सकते हैं। अब आती है इसके साउंड आउटपुट की, तो आ जाइए अब अंदर चलते हैं गाड़ी के और इसका साउंड आउटपुट हम आपको सुनाते हैं। तो ये था कुछ इस गाड़ी का आउटपुट, साउंड आउटपुट। बताइए कैसा लगा आपको ये वीडियो। अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। थैंक यू।